दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण बेहद गंभीर स्थिति में पहुंच गया है। शनिवार को भी कई इलाकों में AQI 500 के पार है। दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए EPCA ने शुक्रवार से ही दिल्ली में पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर दी है। पंजाब और हरियाणा में लगातार पराली जलाने की घटनाएं बढ़ने से अब दिल्ली एनसीआर की हवा बेहद खतरनाक स्तर पर पहुंच गई है। स्थिति का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि शनिवार को भी कई इलाकों में AQI 500 के पार है। शनिवार सुबह भी पूरा दिल्ली एनसीआर स्मॉग की चादर में लिपटा हुआ है। साथ ही धुंध और कोहरे की परत अभी भी गहरी बनी हुई है। सुबह दिल्ली के लोधी रोड इलाके में PM 2.5 का स्तर 477 और PM 10 का स्तर 409 था। बात दिल्ली के चांदनी चौक इलाके की करें तो यहाँ PM 2.5 का स्तर 480 और PM 10 का स्तर 370 था। बात दिल्ली एयरपोर्ट की करें तो यहाँ PM 2.5 का स्तर 510 और PM 10 का स्तर 519 था। उधर नोएडा में PM 2.5 का स्तर 563 और PM 10 का स्तर 578 था। दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए जहां EPCA ने शुक्रवार से ही दिल्ली में पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी घोषित कर दी है, वहीं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भी दिल्ली के सभी स्कूलों को 5 नवंबर तक बंद रखने के आदेश दिए हैं। इसके अलावा पर्यावरण प्रदूषण नियंत्रण प्राधिकरण ने 5 नवंबर तक दिल्ली में सभी तरह के निर्माण कार्यों पर बैन लगा दिया है। इस बीच शुक्रवार को केंद्र सरकार ने पराली जलाने को लेकर सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दाखिल कर पराली जलाने को ही प्रदूषण की मुख्य वजह माना। साथ ही कहा कि दिल्ली के पड़ोसी राज्यों हरियाणा, पंजाब और उत्तर प्रदेश में 2016-18 के बीच पराली जलाने में 41% की कमी आई है। इस साल हरियाणा और पंजाब में पराली जलाने की घटनाओं ने रिकॉर्ड बना दिया है। अब तक दोनों राज्यों में पराली जलाने की 3178 घटनाएं हो चुकी हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, गो न्यूज।